SX4 मारुति SX4। ये देखो, ये स्टेयरिंग रैक में आवाज़ है इसकी। देखो इसका सब फ्रेम असेंबली, जहाँ पे इसका लोअर आर्म बैठता है। स्टीयरिंग रैक जहाँ यहाँ पे बैठता है स्टीयरिंग रैक। ये दोनों लोअर आर्म उसके। ये देखो इसके लोअर आर्म की बॉल जन गए हैं। देखो ये लोअर आर्म के बॉल जन भी गए हैं। ये देखो इसका लिंक रॉड, ये लिंक रॉड भी गया है। देखो ये लिंक रॉड है। तो इसका ये स्टेबलाइजर बार बुश, ये देखो कितना इसका होल बड़ा हो गया। तो ये बुश भी डालना है। ये देखो ये नए स्टेबलाइजर बार बुश का होल देखो, और ये वो इसका होल देखो कितना बड़ा हो गया। इसका होल वेयर हो गया, तो ये बुश भी डाल रहे हैं हम। ये देखो इसका ये सी माउंट भी कट हो गया है। चलो सी माउंट ये भी कट हुआ है।